अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अक्सर हम देखते हैं कि जब हम सिलाई मशीन चलाते हैं तो अक्सर मशीन में गड़गड़ की आवाज़ आ रही होती है। मशीन बहुत ज़्यादा शोर करती है चलते हुए, या जब भी मशीन स्टार्ट पकड़ती है तो टक की आवाज़ आती है। तो ये आवाज़ क्यों आती है और इसको कैसे कम किया जा सकता है, इसको हम आज ठीक करेंगे। तो इंशाल्लाह आपको सीखने को मिलेगा। तो वीडियो को पूरा देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारी वीडियो को लाइक कर दें, ताकि आपको हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो इसको सेट करने के लिए सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि ये मसला आता क्यों है। तो दोस्तों, जब हमारी सर्वो मोटर के अंदर एक कपलिंग रबड़ लगी होती है, जब वो रबड़ ख़राब हो जाती है तो मशीन की जो ये व्हील है इसके अंदर बहुत ज़्यादा प्ले आ जाती है। तो उसकी वजह से ये हमारी मशीन जो है आवाज़ देना शुरू हो जाती है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले मशीन को बंद करेंगे। मशीन बंद करने के बाद मशीन का व्हील उतारेंगे। व्हील उतारने के बाद हम इसका जो कंट्रोल बॉक्स है उसको उतारने के लिए उसके तकरीबन 3 स्क्रू लगे होंगे, वो हमने तीनों स्क्रू ओपन कर देने हैं। तो तीनों स्क्रू ओपन करने के बाद हम जो हमारा कंट्रोल बॉक्स होगा हम उसको अलग कर लेंगे और उसके बाद हम सर्वो मोटर की तरफ जाएंगे। तो हमने सबसे पहले इसके तीनों स्क्रू खोली हैं। तीनों स्क्रू खोलना ज़रूरी है ताकि जब हम इसको खोलें तो ये आसानी से बाहर आ सके। अगर कोई स्क्रू नहीं खोलेंगे तो हम ये टूट सकता है। तो हमने सबसे पहले स्क्रू खोली हैं और अब हम कंट्रोल बॉक्स को मोटर से साइड पे करेंगे और उसके बाद हम मोटर को खोलना शुरू करेंगे। तो हमने कंट्रोल बॉक्स जो है उसको खोल लिया हुआ है। कंट्रोल बॉक्स खोलने के बाद हम इसकी मोटर जो है, मोटर के ऊपर तकरीबन 4 तरह के 5 mm कैली के स्क्रू लगे होंगे 4। उन चारों को हमने बारी बारी खोलना है। तो उनको खोलने से पहले हम कोशिश करेंगे कि हम इसकी जो मोटर है और उसकी जो कनेक्शन है कंट्रोल बॉक्स के साथ, उनको हम साइड पे कर दें, निकाल के साइड पे रख दें ताकि वो डैमेज ना हो। तो अब हम इसके चारों स्क्रू जो हैं मोटर के वो ओपन करेंगे और मोटर को बाहर निकालेंगे। तो इन स्क्रू को बड़े ध्यान से खोलना है ताकि कोई भी स्क्रू आपका गुम ना हो। तो हमने मोटर के चारों स्क्रू ओपन कर लिए हैं। अब ये सारे स्क्रू जो हैं लूज़ हो चुके हैं। तो अब हमने मोटर को पकड़ लेना है और स्क्रू को बाहर निकालना है। तो अब हमारी जो मोटर है वो फाइनली हमने निकाल ली हुई है। ये देखें जी, इसके अंदर जो कपलिंग रबड़ थी वो सारी ख़राब हो चुकी है, डैमेज हो चुकी है। तो जब ये कपलिंग रबड़ हमारी डैमेज हो जाती है तो उस वक्त मशीन के अंदर प्ले आ जाती है। जो मशीन के अंदर कपलिंग लगी होती है, जब वो मशीन चलती है तो उसके अंदर प्ले आ जाती है। तो वो प्ले आने की वजह से मशीन ठक ठक की आवाज़ें देना शुरू हो जाती है। तो इसके लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले हम इसकी कपलिंग रबड़ लेंगे और इसी साइज़ की लेंगे। इसमें 3-4 साइज़ तरह की रबड़ आती है। तो हमने जिस साइज़ की हमारे मशीन की रबड़ पहले लगी हुई थी, हमने उसी साइज़ की रबड़ लगानी है। तो इस तरह हमने रबड़ ये इसके मोटर के ऊपर भी पहले चढ़ा सकते हैं या हम मशीन के हेड के साथ भी पहले लगा सकते हैं। इसको हम लगा के हम मोटर को एक बार लगा के चेक करेंगे कि हमारी जो मोटर की पोजीशन है नीडल की वो ठीक है कि नहीं। अब हम इसको लगा के इसके 2 स्क्रू लगाएंगे। 2 स्क्रू लगाने के बाद इसका जो हम कनेक्शन करेंगे, कनेक्शन लगा के हमें चेक करना होगा कि हमारी जो नीडल की पोजीशन है वो हमारी आउट तो नहीं हुई। अगर नीडल की पोजीशन आउट हो जाए तो हम उसको सही करने के भी 2 तरीके आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, एंड तक देखना है ताकि आपको पूरी जो इन्फॉर्मेशन है, पूरी नॉलेज है वो आपको मिले और आप अपनी मशीन खुद ठीक कर सकें। तो अब यहाँ पे हम इसके जो कनेक्शन है वो लगाएंगे मोटर के कंट्रोल बॉक्स के अंदर, जो हमने सबसे पहले उतारे थे, ताकि हमारी जो मोटर जब हम निकालें तो कनेक्शन हमारे कोई डैमेज ना हो या कोई कनेक्टर ख़राब ना हो।
तो इसको हमने बड़े एहतियात के साथ हमने जो हमारे जैक थे दोनों कनेक्टर वो हमने इसके अंदर लगा देना है कंट्रोल बॉक्स के अंदर। तो जैसे ही मशीन ऑन करेंगे तो हमारी निडल की पोजीशन आ जाएगी। ये देखिए हमारा जो टेकअप लीवर है वो नीचे रुक रहा है, जबकि इसको ऊपर रुकना चाहिए था। तो इसकी जो हमारी निडल की पोजीशन है वो आउट हो चुकी है। तो इसको हमें सेट करना है। तो इसको सेट करने के लिए हमें दोबारा फिर मोटर को खोलना होगा। हम मशीन बंद करेंगे और मोटर को जो हमने जो स्क्रू लगाया था मोटर का वो हम दोबारा ओपन करेंगे। और अच्छा, इस तरह एक बार चला के हमने कोशिश करनी है कि हमारी जो मोटर है वो घूमे ना, उसका व्हील ना घूमे। इसको हमने बड़े एहतियात के साथ हाथ से पकड़ के हमने इसको मोटर को बाहर निकाल के इसकी एडजस्टमेंट करनी है। इसको हमने निकाल लेना है और जो हमारा अंदर मशीन के हेड के अंदर जो व्हील लगा हुआ है उस व्हील से हमने अभी इसकी एडजस्टमेंट करनी है, क्योंकि हमने मोटर को अपनी छेड़ना। मोटर अपनी होम पोजीशन पे आ गई है। तो जहाँ पे हमें इसकी पोजीशन चाहिए हम वहाँ पे रख के इसकी सेटिंग करेंगे। ये हमने ऊपर कर दिया टेकअप लीवर यहाँ पे हमें चाहिए। इसके बाद हम मोटर को एहतियात के साथ इसके अंदर लगा देंगे। तो जैसे ही हमने मोटर को इसके अंदर लगाया है, अब हम दोबारा इसको चेक करेंगे कि हमारी जो निडल की पोजीशन है वो ठीक हुई कि नहीं। दे देखें जैसे ही मशीन को हमने ऑन किया तो हमारी जो निडल की पोजीशन थी वो ऊपर आ गई है। ये भी प्रॉपर नहीं है, हमने इसको थोड़ा और ऊपर करना है। तो इसको हम एक बार फिर निकालेंगे और इसको दोबारा एडजस्ट करेंगे। इसको हमें हाथ से सेटिंग कर लेनी है। मोटर को हमने नहीं घुमाना, हमने अपनी मशीन का जो व्हील है उसको घुमा के दोबारा सेट करना है। तो दोबारा मोटर लगाई तो पोजीशन फिर आउट आ रही है हमारी। तो हमने ये सिर्फ मैं आपको सिखाने के लिए कर रहा हूँ कि आपने किस तरह इसकी सेटिंग करनी है थोड़ी थोड़ी करके। तो अब हम दोबारा मशीन मोटर को बाहर निकालेंगे। निकाल के हम उसको व्हील को घुमा के ऊपर लेके आएंगे। अब यहाँ पे हमें निडल चाहिए थी, वहाँ पे हमने इसकी सेटिंग कर दी है। तो अब हम इसको दोबारा चलाएँगे तो ये हमारी जो सेटिंग है ये बिल्कुल एक्यूरेट आएगी। ये देखें जो ही हमने मशीन को ऑन किया है हमारी जो पोजीशन है वो बिल्कुल एक्यूरेट हो गई है। यहाँ पे हमारा कटर भी ठीक चलेगा, हमारी मशीन की टाइमिंग भी आउट नहीं होगी। तो यहाँ पे हमने इसकी सारे जो निडल के जो स्क्रूज हैं मोटर के वो हमें दोबारा से फिक्स कर देने हैं। अगर जब तक हम ये स्क्रू लगा रहे हैं तब तक आप हमारे चैनल, अगर नए हैं हमारे चैनल पे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारी वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा कि आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला है या नहीं, और आप हमारी वीडियो किस जगह से देख रही हैं, दुनिया के किस हिस्से से देख रही हैं, और अब आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो इसके बाद हम तीनों इसके जो मोटर के स्क्रू हैं हमने बड़े एहतियात के साथ अच्छी तरह टाइट करके लगाने हैं, ताकि ये जब मशीन चले तो ये मोटर दोबारा हमारी लूज़ ना हो। इसके बाद मैं आपको एक और तरीका बताने वाला हूँ कि अगर आपको इस तरह से आपकी सेटिंग नहीं हो रही तो आपने कंप्यूटर से इसकी सेटिंग कैसे करनी है वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो अब हमारी जो मोटर है वो तकरीबन सारी है, जिसके चारों स्क्रू हमें लगा दिए हुए हैं। तो चारों स्क्रू को हम दोबारा अच्छी तरह से टाइट करेंगे ताकि कोई स्क्रू लूज़ ना रह जाए। अगर कोई स्क्रू लूज़ रह जाएगा तो मोटर दोबारा लूज़ हो सकती है। तो इसके बाद हम कंट्रोल बॉक्स जिस तरह हमें दोबारा था उस तरह इसके तीनों जो स्क्रू हैं वो लगाएंगे। कंट्रोल बॉक्स के स्क्रू अच्छी तरह से लगाने हैं ताकि जब मशीन चले तो ये आवाज़ ना करे। अगर कोई भी स्क्रू लूज़ रह गया तो ये आवाज़ करेगा, शोर करेगा, मशीन स्मूथ नहीं चलेगी फिर। अब हमने इसके तीनों स्क्रू दोबारा लगा दिए हैं। ये स्क्रू अच्छी तरह टाइट करने हैं। इनको टाइट करने के बाद हम इसका मशीन को जो व्हील है वो हम लगाएंगे और कंप्यूटर से इसकी सेटिंग करना सिखाएंगे कि हमने किस पैरामीटर पे जाके हम इसकी सेटिंग कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने आपके साथ दोनों तरीके शेयर करने हैं। एक तरीका तो आपने देख लिया कि अगर मोटर की पोजीशन आउट हो जाए तो हम इसको मैनुअली इसको एडजस्ट करते हैं, और जो दूसरा तरीका है उसमें हम इसके पैरामीटर में जाके सेट करते हैं। तो हमने अब व्हील लगा दिया हुआ है। व्हील लगाने के बाद हम इसको कंप्यूटर पे सेट करेंगे कि इसको कैसे सेटिंग की जाती है। उसको सेट करने के लिए हमने मशीन ऑन कर लेनी है।
ये देखें अभी हमारी पोजीशन बिल्कुल एक्यूरेट हो यहाँ पे आ रही है। और जो दूसरा तरीका है उसके लिए हमने मशीन को बंद करना है। मशीन बंद करने के बाद P और S दोनों बटन को दबा के रखेंगे, मशीन ऑन करेंगे तो पैरामीटर नंबर 70 शो हो जाएगा। तो हमने 72 पे जाके P को दबाना है। नीडल को जितना ऊपर करेंगे उतनी इधर सेटिंग होती जाएगी। यहाँ पे रख के हम सेटिंग कर देंगे और P को दबा देंगे, S को दबाएंगे, फिर P को दबाएंगे तो हमारी जो सेटिंग है वो सेव हो जाएगी। तो इस तरह से भी आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे।